दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं मेरी नई वीडियो में। सूर्य कटारमल मंदिर के दर्शन करने के बाद हम आ गए अल्मोड़ा और अल्मोड़ा के पलटन बाजार से ही प्रारंभ होते ही सिद्ध नरसिंह मंदिर के सामने है सिद्ध बाबा का नौला एवं मंदिर, जो कि नगर के आस्था के प्रमुख केंद्रों में अपना स्थान रखता है। यहाँ नाथ परंपरा के चंदकालीन सिद्ध संत रिद्धिगिरी निवास करते थे। सिद्ध बाबा की धूणी इन बाबा की यादगार है। बाबा रिद्धिगिरी को राजा उद्धोधचंद्र का गुरु भी बताया जाता है। बाबा रिद्धिगिरी ने उद्धोधचंद्र के समय में ही जागेश्वर में जीवित समाधि ले ली थी। लोक देवता भोलेनाथ ने भी इस स्थान पर निवास किया था। अभी बजे हैं 12:30 और अभी हम अल्मोड़ा आ गए थे। अल्मोड़ा की जो मेन मार्केट है और ये हमारे जो इष्ट देवता हैं उनके मंदिर आए हुए हैं हम यहाँ पे, श्री बटुक भैरव मंदिर। तो ये जो मेन मार्केट है अल्मोड़ा की, उसके जब आप कैंटोनमेंट जोन है, जो कैंटोनमेंट एरिया है, वहाँ से आएंगे तो उसके बाद ही पड़ता है, उसी वे रास्ते में पड़ता है। तो अभी यहाँ पे थोड़ा हाथ वाथ जोड़ के फिर आगे जाएंगे। और ये मेन मार्केट है अल्मोड़ा की। राइट से अगर आप जाएंगे तो पूरी मार्केट पड़ेगी आपको। वो भी जाएंगे अभी हम यहाँ पे हाथ वाथ जोड़ के फिर सीधा राइट में निकलेंगे। श्री बटुक मंदिर में पूजा करने के बाद हम निकल गए अल्मोड़ा की बाजार। उत्तराखंड की सांस्कृतिक नगरी अल्मोड़ा में देखा जाए तो देश विदेशों से पर्यटक यहाँ घूमने के लिए आते हैं। अल्मोड़ा शहर आज भी इन 3 वजहों से जाना जाता है, यानी ये शहर बाल, माल और पटाल के लिए मशहूर है। यहाँ बाल का मतलब है बाल मिठाई से, माल का मतलब है यहाँ की माल रोड से और पटाल का मतलब है अल्मोड़ा की मशहूर पटाल बाजार। वर्तमान में अल्मोड़ा की बाजार में कोटा स्टोन लगा हुआ है, जो अल्मोड़ा के थाना बाजार से लेकर लाला बाजार तक आपको देखने के लिए मिलता है। अब ये जगह जगह टूट गया है। अल्मोड़ा उत्तराखंड के सबसे लोकप्रिय शहरों में से एक है और इसमें विभिन्न प्रकार के बाजार हैं जो खरीदारी के प्रेमियों के लिए स्वर्ग हो सकते हैं। अल्मोड़ा के सभी बाजारों में लाला बाजार अल्मोड़ा का सबसे प्रसिद्ध बाजार है। यह राजाओं द्वारा उपदेश दिया गया 200 साल पुराना बाजार है। यहाँ की कुछ बेहतरीन वस्तुएं, आभूषण, अंगोरा कपड़ा, शॉल, पारंपरिक परिधान, ऊनी कपड़े आदि मिलते हैं। अल्मोड़ा की मशहूर बाल मिठाई की दुकान, जो सालों से बच्चों से लेकर बड़े बूढ़ों सबको बेहद पसंद है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ खीम सिंह मोहन सिंह रौतेला की।